अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हमारे पास राहिल भाई है शॉपिंग करने के लिए वाघा बॉर्डर से। कबड्डी के मशहूर प्लेयर है। आज तो मैं कहता हूँ पीछे कैमरामैन फोकस करे, पूरा लाहौर ही शॉपिंग करने के लिए आया। हेलो गाइस। सेलें ठीक लगी है जवानों? हाँ जी, बताओ जरा। हाँ जी सर, बहुत अच्छी सेलें लगी हुई हैं। बहुत खुश है, बहुत खुश है। आपके पास चल रही है होलसेल प्राइस के ऊपर गारमेंट्स। अगर आपने परचेज करना है करीम ब्लॉक मार्केट, शान प्लाजा, रमजान सन गारमेंट फैक्ट्री स्टोर पे आ जाए। राहिल भाई आप बताइए, चीजें परचेज की हैं, क्वालिटी अच्छी है? बहुत अच्छी क्वालिटी। लेवल क्वालिटी गारमेंट्स होलसेल प्राइस के ऊपर आपको मिल रहा है। इस दौर में अपने दोस्तों के साथ आए हैं। वीडियो को लाइक शेयर करें, आप भी शॉप विजिट करें। घर बैठे कुछ नहीं बनना, शॉप पे आओ ते होलसेल प्राइस के ऊपर गारमेंट्स लेके जाओ। जज़ाकल्लाह।